The Bastar region of Chhattisgarh state is known around the world for its dense forest and the tribal committees living in those forests since thousands of years. It is also the area which produces valuable kosa for the modern high society and also produces highly artistic brassware. For these reasons, the ancient tribal groups residing in very small villages in this region have their own special cultural entity. The residents depend mainly on the natural resources available here for a living. This therefore makes their life a great struggle. Puspal is a small village of this kind. The villagers collect kosa cocoon from the nearby sal forests, and by selling the same in the village markets at throwaway prices, they would obtain employment for about 2 to 3 months. This cocoon would yield the kosa thread, and this thread would prove its invaluable utility in the modern high quality cloth business onwards. The forest department felt that if the villagers were associated in weaving the kosa thread, then they could be given employment for the whole year. By engaging the female members in the forest management committee of Puspal, a self-help group was created. तो सरकार तरफ से उस सहायता समूह बनाए 14 लोग हैं वहां उपलब्ध कोसा को हम लोग ने प्रोसेसिंग करके वहां ग्रामीण को अधिक से अधिक रोजगार उपलब्ध कराने का उद्देश्य से संयुक्त वन प्रबंधन के अंतर्गत ये परियोजना को यहाँ स्वीकृति किया गया है। इसके तहत कोसा में बढ़ावा देने हेतु स्वसहायता समूहों को गठित किया गया है। उस स्वसहायता समूहों को कोसा ककुन को खरीदने हेतु रिवॉल्विंग फंड उपलब्ध कराया गया है। अदर वुमेन आल्सो जॉइंड इट। इट्स मेंबरशिप ग्रू टू बिकम 30 इन नंबर। महिलाओं को वहाँ रोजगार साल भर उपलब्ध हो रहे हैं। उनके द्वारा तैयार किया गया कोसा धागा को कोसा विभाग द्वारा सीधे क्रय किया जा रहा है। वन विभाग वाले वहीं लोगों को 3,75,000 दिए, उसी से हम पूंजी बना के कोसा धंधा कर रहे हैं। The women took interest and with the help of the silk department, they were trained in the technique of drawing thread from rally kosa. बाहर से ट्रेनिंग देने आए सर, वो वन विभाग वाले बोले तो कोसा का धागा निकालना है, तुम लोग सीख पाओगे, ट्रेनिंग दिलाएंगे बोले। मतलब इस एक धागे में कितना धागा है? 6 धागा। तो जैसे 20 लीटर यदि पानी डालना है तो 200 ग्राम साबुन और 200 ग्राम सोडा को पानी में, गर्म पानी में उसको घोल लीजिए, तो आप महीने में यदि 4 किलो धागा भी बना रहे हैं तो आपका 2400 रुपए जो है आमदनी जो है इससे घर बैठे आप जो है कमा सकते हैं। The women using up the time, free of the home course, prepared 74 kgs of kosa thread in a very short time. Every woman member has earned a net income of ₹1,000 to ₹1,600 per month from this work from the beginning made in May 2009. हम लोग तो कोसा का धागा बना रहे हैं, उसको 1,000 रुपया किलो में देते हैं। कोई कोई तो 1,500-2,000 तक हुआ, कोई कोई 3-4 हजार कमाई। मिल जुल के भी कर रहे हैं और व्यक्तिगत भी महिला लोग कर रहे हैं, और जो समूह बना उस दिन से हम महिला लोग भी 4 पैसा कमाने का चालू किए। The women gather kosa cocoon from the sal forest and store it in big quantity in their homes. If required, they sell the cocoon in the village markets, and if need be, they themselves weave the thread from the cocoons.
This kosa thread, known as ghincha, is sold directly at the sale centers at good prices. These women, who also do the accounting work themselves, are now being given the training for drawing the thread on electrical thread machines and are provided with the machines also. धागा निकालने का मशीन दिए रेशम केंद्र से, दो महीना लगभग ट्रेनिंग किए और सीख गए. पहले हम लोगों को कुछ काम नहीं था, जो खेतीबाड़ी काम करते समय हम खेती में जाके काम करते थे और घर में ही रहते थे और आदमी लोगों से पैसा मांगते थे हाट बाजार के लिए, साग सब्जी के लिए. हम मांगना नहीं पड़ रहा है, हम खुद कमाई में खर्चा कर रहे हैं, साग सब्जी में भी और लड़का लड़की को पढ़ाने के लिए इसमें लगा रहे हैं, बचत भी कर रहे हैं. सबको तो मिल रहा है फायदा, फायदा होने से तो कर रहे हैं, नहीं होने से कहाँ से करते हैं. वर्किंग इन ग्रुप्स, दीज वुमेन हैव एक्वायर्ड बोथ द स्किल The artisans settled in Chilkuti, Cherbahar and Sidmut villages prepare artistic brassware. For heating up the clay molds and melting the brass in the ovens, they would use the wood brought from the forest only. Naturally, this was hard on the forest and the wood cutting was illegal. लकड़ी जंगल से लाते थे पहले. चूंकि बेल मेटल को पकाने हेतु अवैध रूप से लकड़ी को लाने का परंपरा था, स्थिति को देखते हुए हमारा संयुक्त वन प्रबंधन कार्यक्रम के अंतर्गत रोजगार मूलक कार्यों को एवं हितग्राही मूलक कार्यों को बढ़ावा देने का कार्यक्रम के तहत हम लोग ने कुछ मूलभूत सुविधाओं का विकसित किया गया है. On the other hand, these artisans were forced to sell the artistic ware to the agents only. राष्ट्रपति पुरस्कार पहले जो मानिक को जगदलपुर वाले को मिला था, वो आदमी मर गया, फिर भी उसको दो पैसा नहीं मिला, उसके भाई लोग बर्तन घिस के खा रहे हैं, वैसा हमारा कला का बेइज्जत कर लिए. The forest department encouraged these artisans who were submerged in the debts of the agent traders. और आगे बढ़ो और धीरे धीरे कर्जा चुकारा करते जाओ, और भी आपको शासन साथ देगा बोल के वन विभाग वाला जो मीटिंग किए थे. द डिपार्टमेंट कॉन्स्टिट्यूट आर्टिजन्स एसोसिएटेड विद द फॉरेस्ट मैनेजमेंट समूह बनाए, जंगल विभाग तरफ से समूह बनाए, हम कुछ फायदा कर्जा दिया और कुछ आगे बढ़ो भी दिया है, और वो समूह का द्वारा वन विभाग तरफ से खाता मन तीनों समिति का खाता है. न्यू टेक्निक्स वर टॉट. Apart from providing monetary help, such groups were provided with big work sheds, buffing machines, grinding machines and gas ovens. सिस्टम आ गया, शासन तरफ से मिला हुआ है, उस सिस्टम से नया करके हम डाल रहे हैं. तो वन विभाग हमको साल डेढ़ साल हो रहा है, कितना हमको मदद कर रहा है और कितना सहायता करके अपना हाल मन बना दी और मशीन दिए दिया और सफाई वाला मशीन दे दिया, बेल्डिंग वाला मशीन दे दिया, सब कुछ दे दिया, और बाकी हमको कर्जा दिए हैं 90,000 रुपया एक एक समिति को, तीनों समिति और चिलकुटी में एक समिति है, चार समिति है हमारा जो कलाकार का. अभी तक तो साल एक डेढ़ लाख दे दिए, बहुत है हमारे लिए, फिर भी और आने वाले समय में उसको वापस कर दिए तो और भी मिल जाएगा. एज एन ऑल्टरनेटिव टू वुड, The correct use of fuel briquette was taught. The result is that the use of wood has come down by 75%. ज्यादा लकड़ी नहीं खपाता है, और पहले जो लकड़ी सूखा लकड़ी बहुत लगता था, जैसे पहले एक क्विंटल लगता था, अब एक किलो लग रहा है. कोयला जैसा पंखा घुमाने से एकदम धाव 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 हो जाता है, गर्म हो जाता है, और पीतल भी